नमस्कार, एक बार फिर आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। आज हम लोग बात करने वाले इंडियन प्लेबैक सिंगर मोहम्मद अजीज साहब और एक्टर मानिक बेदी जी की। जी हाँ, मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, हमारे हर दिल अजीज मोहम्मद अजीज साहब ने मानिक बेदी जैसे एक्टर को भी अपनी आवाज़ दिए थे। जी हाँ, हम लोग बात कर रहे हैं सन 1998 में आई फिल्म सर उठा के जियो। जी हाँ, इस फिल्म में एक गीत था, गीत के बोल हैं मुझको मार गया तेरा ठुमका। जी हाँ, ये बहुत ही खूबसूरत गीत मोहम्मद अजीज साहब ने मानिक बेदी जी के लिए गाया था, जो बहुत ही ज़्यादा हिट हुआ था। जी हाँ, और इस फिल्म का म्यूजिक आनंद मिलन जी ने दिया था और इस गीत का लिरिक्स समीर साहब ने दिया था। तो आइए एक झलक इस गीत की तरफ। अगर आप ये गीत फुल सुनना चाहेंगे तो इसका लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, वहाँ से जाकर आप ये गीत ज़रूर सुनिएगा। तो यही गीत है जिसे हमारे हर दिल अजीज़ मोहम्मद अजीज साहब ने मानिक बेदी जी के लिए जी हाँ गाया था। और ये एक ही फिल्म है जिनमें जी हाँ मोहम्मद अजीज साहब ने मानिक बेदी जी के लिए गाया था। एक और फिल्म था हमसे बढ़कर कौन, लेकिन इस फिल्म में मोहम्मद अजीज साहब ने मिथुन चक्रवर्ती जी को जी हाँ अपनी आवाज़ दिया था और मानिक बेदी जी को बाबुल सुप्रियो जी ने जी हाँ अपनी आवाज़ दिया था। तो ये एक ही फिल्म है, जी हाँ सर उठा के जियो। इसी फिल्म में ही मोहम्मद अजीज साहब ने मानिक बेदी जी को अपनी आवाज़ दिया था और इनके भाई हैं रजत बेदी, उन्हें भी मोहम्मद अजीज साहब ने अपनी आवाज़ दिया है। किसी दिन उनके बारे में भी हम लोग वीडियो बनाकर आप लोग को ज़रूर बताएंगे। तो ये गीत अगर आप सुनना चाहेंगे तो इसका लिंक डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, वहाँ से जाकर आप लोग ज़रूर सुनिएगा। जी हाँ, ये गीत बहुत ही ज़्यादा हिट हुआ था और उम्मीद है आप लोगों को ये गीत ज़रूर पसंद आएगा। तो आज हम लोगों ने बात की इंडियन प्लेबैक सिंगर मोहम्मद अजीज साहब और इंडियन एक्टर मानिक बेदी जी के फिल्मों के गीतों की। तो और इसी तरह के जानकारी के लिए अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ दोस्तों हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। थैंक्स दोस्तों हमारे वीडियो वॉचिंग करने के लिए।